अभिषेक शर्मा ने पाकिस्तान के प्रीमियम बॉलर शाहीन अफरीदी को अच्छे से रोस्ट कर दिया है। यस गाइज, आप लोगों को पता ही होगा इस बार एशिया कप में अभिषेक शर्मा कितना बढ़िया परफॉर्म किए हैं। वह T20 एशिया कप की हिस्ट्री में फर्स्ट प्लेयर हैं जिन्होंने 300 प्लस रन बनाए एंड अपनी इसी परफॉर्मेंस की वजह से वो बने प्लेयर ऑफ और टूर्नामेंट। एंड आफ्टर रिसीविंग द अवार्ड, वो पोस्ट मैच इंटरव्यू में बोल रहे थे, मेरा प्लान था कि अगर मुझे पावर प्ले में स्पिनर्स मिलते हैं तो मैं पावर प्ले का पूरा यूज़ करूँगा, और अगर उनके कोई प्रीमियम फास्ट बॉलर्स भी आ जाते हैं तो मैं फ़र्स्ट बॉल से ही उन पर अटैक करता। और अभिषेक ये बोलकर हंसने लगे। वैसे आप लोगों को ये प्रीमियम फास्ट बॉलर्स वाला रेफरेंस तो समझ में आ ही गया होगा। बाकी आपको शर्मा जी की बैटिंग कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए।